और तुम्हारा कहाँ पे ऑपरेशन बोल रखा था? मेरे सर गंगाराम में ऑपरेशन बोल रहा सर गंगाराम में ऑपरेशन बोल रखा था। मेरे को फ्री छोड़िए। मेरे क्या ऐसा है कि अब तुम्हें ऑपरेशन कराने की जरूरत पड़ेगी? अब तो नहीं लगता है फिर जरूरत पड़ेगी। अब नहीं, अब ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब ऑपरेशन की तुम्हें ज़रूरत ही नहीं है कोई भी। ढीले छोड़िए और ढीले छोड़िए।